नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मोरपेन कंपनी के इस शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है डोमडीटी। दोस्तों, डोमडीटी टैबलेट का नाम आपने पहले भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका इस्तेमाल किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने वीडियो बनाई है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को गैस तेजाब बनना, वोमिट की समस्या आना, घबराहट होना या फिर चक्कर आना, उल्टी होना, मितली आना, ये सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। बहुत सारे लोग सफ़र में जब जाते हैं तो उनको ये सारी समस्याएं आती हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी ये सारी समस्या रहती है तो हमारी इस वीडियो को अंत यानी लास्ट तक जरूर देखें, ताकि आप लोग इस मेडिसिन के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ, जान सकें और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा भी उठा सकें। बात करेंगे डोमडीटी टैबलेट के बारे में, इसके होने वाले बेनिफिट, लाभ के बारे में, किस किस रोग में आपको इसका इस्तेमाल करना है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसकी कंपनी है, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे। डोमडीटी टैबलेट आपको किसी भी केमिस्ट शॉप से, रिटेल शॉप से आसानी से मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे खरीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। अब हम लोग बात करेंगे इसके होने वाले बेनिफिट, लाभ के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे डोमडीटी के बारे में। तो डोमडीटी एक डिस्पर्सिबल टैबलेट है, यानी कि आपकी मुंह में जाते ही ये साथ के साथ घुल जाती है और शरीर में जल्द से जल्द काम करना स्टार्ट कर देती है, यानी कि इंस्टेंट ये काम करती है। बहुत सारे लोगों को यात्रा के दौरान, ट्रैवलिंग के दौरान वोमिट आना, चक्कर आना, जी घबराना, सिर में दर्द होना, गैस बनना, ये सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। तो वो लोग अगर इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं, बिना पानी के भी वो लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। मुंह में जाने के कुछ टाइम बाद ये टैबलेट घुलना स्टार्ट हो जाती है और अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देती है। और दोस्तों, गर्भवती महिलाएं इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। बात करेंगे अभी दोस्तों इसके अंदर पड़े हुए कंपोनेंट के बारे में। तो डोमपेरिडोन इसमें डला हुआ है 10 मिलीग्राम में, जो कि बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है, कंपोनेंट है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में। तो मोरपेन कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 25 रुपीज़ और 56 पैसा, यानी कि 25 रुपये और 56 पैसे में आपको ये 10 टैबलेट कहीं से भी मिल जाएगी। कहीं से भी आप इन्हें खरीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। एक्सपायरी की बात करेंगे दोस्तों, तो 3 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। अगर आप एक्सपायर हुई मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो वो मेडिसिन आपको फ़ायदे की जगह नुकसान भी पहुंचा सकती है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसका यूज़ करने का क्या तरीका है। तो दोस्तों, इस टैबलेट को आप एम्प्टी स्टमक लेते हैं तो आपको बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा। खाना खाने के बाद भी आप इसका सेवन कर सकते हैं ताज़े पानी के साथ। दिन में 1 से 2 बार इस टैबलेट का आप सेवन कर सकते हैं। अब बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस मेडिसिन का ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो आपका लीवर डैमेज हो सकता है, लीवर पर सोजिश भी आ सकती है। तो दोस्तों, सीमित मात्रा में इसका सेवन करें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बगल में जो बेल आइकन, घंटे का निशान है, उस पर जरूर क्लिक कर लें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।